दोस्तों, भूकंप का नाम सुनने से ही डर लगने लगता है। भूकंप के आते ही सब कुछ हिलने लगता है। अधिक तीव्रता का भूकंप आने पर इमारतें गिर जाती हैं, जिससे भारी संख्या में जान माल का नुकसान झेलना पड़ता है। भूकंप के कारण दुनिया भर में अब तक लाखों लोगों की जान जा चुकी है। आखिर भूकंप के आने का असली कारण क्या है? आज की वीडियो में मैं आपको भूकंप से जुड़ी सारी बातें बताने वाला हूँ। साथ ही भूकंप से जुड़े कुछ अनसुनी बातें भी बताने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो की टॉपिक की ओर चलते हैं। आपको बता दें कि पृथ्वी पर हर साल लगभग 5 लाख भूकंप आते हैं। इनमें से सिर्फ 1 लाख भूकंप ही महसूस किए जाते हैं और 1 लाख भूकंप में से सिर्फ 100 भूकंप ही ऐसे होते हैं जो कि विनाशकारी प्रलय लाते हैं। आज तक का सबसे विनाशकारी भूकंप सन 1960 में चिली में आया था, जिसकी तीव्रता 9.5 दर्ज की गई। दोस्तों, भूकंप के कारण अब तक का सबसे खतरनाक लैंडस्लाइड चीन के कांसू प्रांत में सन 1920 में आया था। लैंडस्लाइड की वजह से लगभग 2 लाख लोग मारे गए थे। दोस्तों, भूकंप क्यों आता है? दरअसल भूकंप आने का मुख्य कारण जब टेक्टोनिक प्लेट आपस में खिसकते हैं और आपस में टकराते हैं तो हमें भूकंप महसूस होता है। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताना ना भूलें। साथ ही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और हमारे चैनल को आपने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक उसका नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच सके। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।